हेलो गाइज, मेरे पास एक DTH है, ठीक है, रिसीवर है उसका। तो इसमें फ़ॉल्ट है कि साउंड का फ़ॉल्ट है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। स्विच काउंट करता हूँ। यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे देखिए जो ये चल रहा है, ठीक ना। मैंने आवाज़ इसका बंद कर दिया, बट ये जैसे रेडियो चलता है ना, बजता है, वैसे झनझना रहा है, ठीक ना। तो इसको देखते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है, ठीक है। क्लॉक को ऑफ़ कर लेता हूँ और यहाँ से जो है इसका लाइन काट देता हूँ आईडी का। उसके बाद सिग्नल जो कनेक्टर है इसको निकाल देता हूँ और फिर मेरे हिसाब से जो है ये जो साउंड IC लगा होता है, ये जो है साउंड IC ये ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो इसको मैं चेंज करके देखता हूँ। अंदर इसको मैं चेंज करता हूँ। और मेरे पास एक ये साउंड IC है, इसको मैं लगा कर देखता हूँ। मैंने जो है इसका साउंड IC चेंज कर दिया है। थोड़ा सा ये अभी हीट है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। इसमें हम लाइन देते हैं। लाइन आ गया और देखिए ये जो मेरा प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो चुका है, ठीक है। ये जो साउंड IC था यही ख़राब था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मैंने आवाज़ बंद कर दिया है, बट कोई सनसनाहट नहीं है, ठीक है। तो ये जो है मेरा DTH ये सॉल्व हो चुका है, ठीक है। ओके, कोई फर्क नहीं है। देखिए साउंड भी बढ़िया काम कर रहा है, ठीक है। तो यही मेरा फॉल्ट था।